ये है आतंक का दूसरा नाम, यूक्रेनियन स्नाइपेक्स एलिगेटर राइफल। इससे निकली गोली 7 किलोमीटर दूर तक जा सकती है और 2 किलोमीटर दूर के टारगेट को तो जान से मार देगी, वो भी बिल्कुल सटीक। इसमें 0.57 मशीन गन की गोली लगती है, जिसे मिसाइल भी कह सकते हो, क्योंकि ये दीवार के साथ साथ आर्मर्ड व्हीकल में भी आराम से छेद कर सकती है। इसे उठाने के लिए 2 बंदों की जरूरत पड़ती है, जो कि देखकर ही पता चल रहा है, क्योंकि इसमें 25 किलो वजन है। इसीलिए इसे जमीन पर रखकर चलाया जाता है और इसकी टोटल लंबाई है 6.5 फीट, जो कि इसे दुनिया की सबसे लंबी और खतरनाक स्नाइपर राइफल्स में